मुसलमान छींकने पर अल्हम्दुलिल्लाह क्यों बोलते हैं? साइंसी तहकीक के मुताबिक छींक के दौरान दिल की धड़कन कुछ लम्हे के लिए रुक जाता है और नाक में जमा धूल, पूलन, जरासीम या दीगर मुज़िर ज़रात दाखिल होते हैं तो नाक की हसास झलियां उन्हें बाहर निकालने के लिए दिमाग को सिग्नल देती हैं। ये सिग्नल पट्टों को तेजी से सिकुड़ने पर मजबूर करता है और हवा तकरीबन 100 मील फी घंटा की रफ्तार से नाक और मुंह से खारिज होती है। साथ ही हजारों माइक्रोस्कोपिक जर्रात भी बाहर निकलते हैं। ये अमल न सिर्फ नाक को साफ करता है बल्कि सांस के निजाम को बेहतर तरीके से काम करने में मदद देता है। इसलिए हम चींक पर अल्हम्दुलिल्लाह बोलते हैं और दूसरा बंदा जवाब में यरहमुका अल्लाह बोलते हैं।